के मरीज हो जाएं होशियार। ड्रग अथॉरिटी ने खांसी के शुगर फ्री सिरप हाइड्रोलिन को मुज़र सेहत करार दे दिया है। ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी की जानिब से रिपोर्ट जारी की गई है और मरासला भी जारी कर दिया गया है। फैसलाबाद में खांसी के मरीज हो जाएं होशियार। ड्रग अथॉरिटी ने खांसी के शुगर फ्री सिरप हाइड्रोलिन को मुज़र सेहत करार दे दिया। ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी की जानिब से रिपोर्ट भी जारी कर दी गई, मरासला भी जारी कर दिया गया है। फैसलाबाद से आपको अपडेट करें हैं, खांसी के मरीज हो जाए होशियार। ड्रग अथॉरिटी ने खांसी के शुगर फ्री सिरप हाइड्रोलिन को मुज़र सेहत करार दे दिया है और ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी की जानिब से रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है, जबकि मरासला भी जारी कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार हुसैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मशहूर सिरप जो कि खांसी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, हाइड्रोलिन शुगर फ्री सिरप को जो है मुज़र सेहत करार दे दिया गया है और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पे पाबंदी के हवाले से मरासला जारी किया गया है और जारी करदा मरासले में यह कहा गया है कि ड्रग टेस्टिंग लेबॉरेटरी की जानिब से इस सिरप को जो है वो मुज़र सेहत करार दिया गया है। हाइड्रोलिन शुगर फ्री सिरप के हवाले से अगर बात की जाए तो इसके जो बैच हैं जिनके हवाले से मुज़र सेहत करार दिया गया है, इसमें B0003, B0009, B0243, A0013, A0014, A0015, A0016 और A0017 शामिल है। और इस सिलसिले में जारी करदा जो मरासला है उसमें मुतल्लिका कंपनी को कहा गया है कि 7 रोज़ के अंदर अंदर जो अपना स्टॉक आपकी जानिब से डिस्ट्रीब्यूटर्स को दिया गया है, आपके फार्मासिस्ट या जो सेलमैन काम कर रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट की जाए और हाइड्रोल जो सिरप है शुगर फ्री सिरप, इसे वापस जो है वो कंपनी अपने पास रखे। जी बहुत शुक्रिया अज़ादार हुसैन, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे।